हेलो एवरीवन कैसे हो सब लोग जय श्री कृष्ण तो आज हम बनाने वाले हैं मगज़ जो कि एक बहुत ही ट्रेडिशनल रेसिपी मानी जाती है हम गुजरातियों में तो हम इसे आज कुछ अलग तरीके से बनाने वाले हैं तो सबसे पहले ना मैंने यहाँ पे बेसन लिया है अब इस बेसन को ना हमें रोस्ट करना है यानी कि भून लेना है जिससे कि इसका जो कच्चापन है वो निकल जाए और इसका ना कलर भी थोड़ा सा चेंज होने लगेगा जैसे जैसे आप इसको भूनते जाएंगे इसके अंदर से एक बहुत ही अच्छी स्मेल आएगी मतलब उसको जो अरोमा होगी उससे आपको पता चल सकता है कि ये अब भून चुका है तो आप इसका कलर भी देख सकते हैं थोड़ा थोड़ा सा चेंज होता जाएगा ये थोड़ा ज़्यादा डार्क होता जाएगा और जब आपको लगे कि ये रोस्ट हो गया है तब हमें इसके अंदर ना घी ऐड करना है तो मैं यहाँ पे क्या कर रही हूँ कि एक साथ सारा घी ऐड नहीं कर रही हूँ मैं थोड़ा थोड़ा करके घी ऐड कर रही हूँ जिससे कि हमारा जो मगस है हमें उसके पीसीस बनाने हैं तो पीस बनाने के लिए वो थोड़ा सा कड़क चाहिए होगा तो इस तरह से हम थोड़ा थोड़ा घी ऐड करते जाएंगे जिससे कि ज़्यादा लूज़ ना हो जाए हमारा बैटर तो अब बेसन को थोड़ा थोड़ा करके भूनेंगे पर अगर आपको ऐसा लगे कि इसमें घी कम पड़ रहा है तो आप ऊपर से ऐड कर दीजिए जब तक कि ऐसा एक डो जैसा फॉर्म होगा तब तक ऐड करना है और फिर उसके बाद हमें ऐड नहीं करना है फिर उसके बाद जो घी है वो थोड़ा सा लूज़ होता जाएगा मतलब ये जो हमारा जो बैटर है मगज का वो थोड़ा सा लूज़ होता जाएगा फिर उस स्टेज पर हमें उसको स्टॉप कर देना है तो ये देखिए आप देख सकते हैं ये और थोड़ा सा कड़क लग रहा है और उसको अंदर थोड़ा सा और घी ऐड किया था और फिर उसके बाद ऐसा डो जैसा फॉर्म हो रहा था ये देख सकते हैं आप लोग अब इसके बाद हमें इसके अंदर घी नहीं ऐड करना है और इसे ऐसे ही हम भूनते जाएंगे जैसे जैसे हम भूनेंगे ना ये थोड़ा थोड़ा सा लूज होता जाएगा तो आपको ये अभी वाला बैटर है ना वो आपको आप अपने करची से हिलाएंगे तो उसको कड़क लगेगा और फिर इस तरह से धीरे धीरे करके उसके अंदर से घी छूटेगा और फिर जब आप इसको स्टोर करेंगे तब आपको ऐसा लगेगा कि ये अब लूज़ हो गया है बस उस स्टेज तक हमें इसको पकाना है और आप चाहे तो इसके अंदर इस स्टेज पर ड्राई फ्रूट्स भी ऐड कर सकते हैं मैं यहाँ पे ड्राई फ्रूट्स ऐड नहीं कर रही मैं ऊपर से उसे गार्निश करूँगी और अगर शुगर ऐड करनी हो तो इस स्टेज पर भी कर सकते हैं हम अगर अलग से ऐड करने वाले हैं मैं आपको दिखाती हूँ हम किस तरह से ऐड करेंगे तो ये देखिए हमारा जो बैटर है ये पूरी तरह से लूज़ हो गया है जैसे कि आप देख सकते हो जैसे पहला था वो डो जैसा था और अभी जो हुआ है वो एकदम लूज़ हो गया है तो बस इस स्टेज तक हमें इसे गर्म करना है और बस बाकी अब हम गैस बंद कर देंगे और इसको नीचे उतार लेंगे और थोड़ी देर के लिए इसे ठंडा होने देंगे तो ये देखिए ठंडा होने के बाद ना ये बैटर कुछ ऐसा लगेगा ये फिर से इतना कड़क फॉर्म हो जाएगा अब इस स्टेज पर हमें क्या करना है इसके अंदर हम ऐड करेंगे जायफल इलायची और केसर का पाउडर है आप ऐसा पाउडर बना के भी रख सकते हैं हमने भी स्टोर करके रखा है और उसे जब भी स्वीट बनानी हो तब ऐड कर सकते हो तो टीस्पून जितना हमने आप पे जायफल इलायची और केसर का पाउडर ऐड किया है और अब इसके अंदर हम पाउडर शुगर ऐड करेंगे अगर आपके पास पाउडर शुगर नहीं है तो आप उसका बुरू भी ऐड कर सकते हैं और इसे अच्छे से मिक्स कर लेना है तो थोड़ा थोड़ा करके ऐड करिएगा वरना फिर ये जो शक्कर है वो बाहर गिरने लगेगी फिर एक थाली को हम घी से ग्रीस कर लेंगे अच्छी तरह से ग्रीस करने उसकी साइड भी ग्रीस कर लेंगे जिससे कि हमारा जो पीस है वो सारे अच्छी तरह से बाहर निकल आए और ये जो हमारा बैटर है उसके अंदर हमने शक्कर भी लगा दी है और इसे अच्छे से हम पैला लेंगे अब जो बोल होता है बोल की जो पीछे की साइड होती है उसकी तरह से उससे अच्छे से हम इसे सेट करेंगे ये देखिए इस तरह से अब ठंडा हो गया इसके बाद हम इसके अंदर पीसीज करेंगे तो कट लगा लेंगे सबसे पहले आपको जितने बड़े कट्स चाहिए आप उतने लगा सकते हैं और फिर इसके ऊपर से हम गार्निश करेंगे ड्राई फ्रूट से ये देखिए मैंने इस तरह से कुछ ऐड किया है तो बस डेडसेट हमारा जो मगज़ है वो रेडी हो गया है और अब आप इस पीस को थोड़ी देर के बाद ठंडा कर दीजिए फ्रीज़ में और फिर निकालिएगा और बस सेट से लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब बाय